हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV हरियाणा न्यूज। नमस्कार, हरियाणा न्यूज देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं प्रतिमा दत्ता। हमारी हरियाणा एक्सप्रेस, जिस हरियाणा एक्सप्रेस में सवार होकर आप इस पूरे चुनाव को देख रहे हैं, इस पूरे हरियाणा के चुनाव की तमाम बारीकियों को जान रहे हैं और ये मालूम कर रहे हैं कि किस विधानसभा में सरकार ने कितने काम किए और अब जब एक बार फिर से विधानसभा चुनाव सर पे हैं तो कौन सी पार्टी कितनी तैयार है और लोगों का समर्थन किसके साथ है। आज हमारा हरियाणा एक्सप्रेस का ये सफर झज्जर पहुंचा है। झज्जर में पिछले 5 सालों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कितने काम कराए और विपक्षी पार्टियों में रहकर विपक्षी पार्टियों के जो विधायक रहे उन्होंने विधानसभा में आपकी आवाज को कितनी प्रमुखता से उठाया और अब कौन कितना तैयार है इन विधानसभा चुनावों में और झज्जर की जनता इस बार विधानसभा में किसको लेकर जाएगी, किसको पहुंचाएगी। तमाम सवाल आपके जहन में थे और ये सवाल अपने जहन में भी लेकर हम पहुंच चुके हैं झज्जर। शुरुआत आज के सफर का करें उससे पहले मैं तमाम अपने पैनलिस्ट को अपने साथ मंच पर बुलाऊंगी, आपसे इंट्रोड्यूस करवाऊंगी और उसके बाद होगा चर्चा का आगाज। सबसे पहले मैं मंच पर बुलाना चाहती हूं पूर्व शिक्षा मंत्री कांग्रेस से गीता बुक्कल जी को। जोरदार तालियों से मैं चाहूंगी आप तमाम हमारे गेस्ट का स्वागत कीजिए। गीता बुक्कल जी हमारे साथ मंच पर कांग्रेस पार्टी से मौजूद हैं। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी से, प्लीज इधर आ जाइए, हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी से अनूप अहलावत जी हैं। हमारे साथ जननायक जनता पार्टी से अजय गुलिया हैं। साथ ही INLD से पवन जी हमारे साथ इस वक्त हरियाणा एक्सप्रेस में अब सवार होने वाले हैं। आप सभी का बहुत स्वागत। पवन जी आप भी जल्दी से मंच पर आ जाइए और उसके बाद हम सवालों और जवाबों के सिलसिले को शुरू करेंगे। आप प्लीज अपनी जगह पर पहुंचिए। तो तमाम हमारे गेस्ट हमारे साथ इस वक्त मंच पर मौजूद हैं और शुरुआत में इस डिबेट की, हालांकि गीता जी को आपने मेरे साथ पहले शो में भी देखा था, जब हमने इस पूरे प्रोग्राम की शुरुआत की थी तो हमारे हेड ऑफिस से सबसे पहले डिबेट में गीता जी भी पहुंची थी और आज एक बार फिर से जब हम पहुंचे हैं झज्जर तो गीता जी हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद हैं। गीता जी क्या देख रही हैं? हमारा सफर तो लगातार आगे बढ़ रहा है, आज हम झज्जर में हैं। क्या लग रहा है इस बार कांग्रेस कितनी तैयार और हुड्डा साहब और शैलजा जी की ये जोड़ी अब जो काम कर रही है इससे कितनी मजबूती हर पार्टी के कार्यकर्ता को और आपकी पार्टी को मिली है? प्रतिमा दत्ता जी, सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी पूरी टीम का, हरियाणा न्यूज चैनल का झज्जर में पहुंचने पर बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करती हूं और मैं धन्यवाद करती हूं कि पहले भी आपने मुझे इस मंच पर आने का मौका दिया और आज भी मेरा सौभाग्य है कि मैं आपके इस चुनाव हरियाणा के मंच पर यहां पर आई हूं। कांग्रेस पार्टी बहुत ज्यादा मजबूती के साथ लगी हुई है। कांग्रेस पार्टी आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में पहले बहुत अच्छे से काम रहा। आज आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी CLP लीडर ऑफ अपोजिशन बने हैं। आदरणीय कुमारी शैलजा जी हमारी कांग्रेस पार्टी की अध्यक्ष बनी हैं। उनकी बहुत बढ़िया ये जोड़ी ने पूरे प्रदेश में लोकसभा क्षेत्रों के हिसाब से जो मीटिंग की है, आज लोगों को लगने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी ने केवल और केवल वायदे किए, काम नहीं किए, लेकिन कांग्रेस पार्टी वायदों के अनुसार और अपनी नीतियों के अनुसार जो है आज बहुत ही अच्छे से चुनावी समर में उतरने की पूरी तैयारी कर चुकी है। हम देखते हैं जिस तरीके से रोहतक को खास तौर पे ये कहा जाता है कि हुड्डा साहब का ये गढ़ रहा है, उसमें झज्जर इस बार कितनी मजबूती डालने जा रहा है? देखिए, रोहतक लोकसभा क्षेत्र का जो झज्जर विधानसभा क्षेत्र है, अगर आप पिछले चुनावों में नजर उठाकर डालें, 2009 का जब चुनाव हुआ था उस समय भी 28,000 से झज्जर विधानसभा क्षेत्र से यहां से जीत मिली थी और पिछला चुनाव जिसमें मोदी लहर देश भर में चल रही थी, 2014 का चुनाव, करीबन वहां पर भी मैं 27,000 से लोकदल से और 32,000 से बीजेपी से मैंने जीतने का काम किया था और झज्जर विधानसभा में हमारा जो झज्जर शहर है उसके किसी भी बूथ से हम चुनाव नहीं हारे और आज भी जो रोहतक लोकसभा का अभी जो चुनाव हुआ उसमें झज्जर ने यहां से जो है कांग्रेस पार्टी को जीत दी और पूरे जिले से करीबन 48,000 से जो है हमारे भाई दीपेंद्र हुड्डा जी यहां से जीतने का उन्होंने काम किया था। तो मुझे पूरी उम्मीद है आने वाला जो विधानसभा का चुनाव होगा उसमें हमारे झज्जर की जनता, हमारे आदरणीय हमारे बुजुर्ग, हमारे नौजवान साथी, हमारे भाई, हमारी माताएं बहनें
अपना पुनः आशीर्वाद देंगे और वो आशीर्वाद देंगे हमारे व्यवहार को, हमारी पार्टी को और हमने जो यहाँ के विकास के कार्य करवाए हैं उनको। ठीक है अनूप जी, विकास के कार्य और तमाम जो काम पिछली कांग्रेस की सरकार में कांग्रेस पार्टी ने कहा, ये कह रहे हैं कि उसके बूते हमें फिर से वोट मिलने जा रहा है, यहाँ पर आपकी जगह नहीं है, आप 75 पार की बात कर रहे हैं। देखिए प्रतिमा जी, अभी मुख्यमंत्री जी ने जन आशीर्वाद यात्रा निकाली है, उसमें जिस तरह से आपके चैनलों में भी दिखाया, लोगों ने भी देखा है, जिस तरह से लोगों ने उनको आशीर्वाद दिया है, जिस तरह से समर्थन दिया है, तो मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस डबल फिगर में पहुंच पाएगी। शक्ति प्रदर्शन भी तो था, तमाम पार्टियों का शक्ति प्रदर्शन भी तो था, अपनी शक्ति दिखाते नहीं तो टिकट की दावेदारी ये शक्ति प्रदर्शन नहीं था। अब कांग्रेस की जो बात मेरी बड़ी बहन गीता जी कह रही हैं, पूर्व मंत्री रही हैं, बड़ी अच्छी नेता रही हैं झज्जर की, लेकिन अब लड़ाई कांग्रेस की पहले तो ये थी कि डबल फिगर में पहुंच पाएंगे नहीं पहुंच पाएंगे, अब ये चाहते हैं कि 15 तक पहुंच जाएं, 15 तक पहुंच जाए, इज्जत बच जाए। अभी जिस तरह से कांग्रेस में नेतृत्व का बहुत लेट आके इन्होंने ये किया है, पहले लड़ाई झगड़े। अच्छा, तो आप तो 75 प्लस कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कांग्रेस कह रही है हम 15 तक पहुंच जाए, तो 15 आपने कांग्रेस के लिए छोड़ी क्या? मैं ये कह रहा हूं कि 75 प्लस नहीं, हम 80 तक जाएंगे, क्योंकि जिस तरह से लोगों का, माननीय मनोहर लाल जी की जो शासन की जो संस्कृति बदली है उन्होंने, प्रदेश में जो पारदर्शिता की जो स्थिति हुई है, प्रदेश में जिस तरह से पर्ची खर्ची बंद हुई है, कांग्रेस के लोग तो डीलर लोग थे, नेताओं के वहां पर्चियां चलती थी, लिस्टें बनती थी। अब यहाँ खेत में काम कर रहा होता है आदमी, उसको पता चलता है तेरी नौकरी लगी है। अब पर्ची खर्ची नहीं चलती, बिल्कुल नहीं चलती। बहुत से लोग भी यहाँ पे, मैं पब्लिक ओपिनियन बहुत लेती हूँ, ठीक है, एक मिनट, मैं पब्लिक ओपिनियन बहुत लेती हूँ, हाथ उठा के आप बताइएगा, पर्ची खर्ची चलती है या नहीं चलती है? अच्छा एक मिनट, देखो थोड़ी कंफ्यूजन हो रही है। अब मैं पूछूं कि चलती है तो पहले वो लोग हाथ उठाएं जो बोलेंगे चलती है। पर्ची खर्ची चलती है क्या? चलती है? अरे यहाँ तो सारे के सारे हाथ उठा के कह रहे हैं चलती है। देखिए किसी धारा विशेष से जुड़े लोग क्या कहते हैं, लेकिन हरियाणा की जनता जानती है या कौन, मैं नहीं जानती हूँ, ये मैं नहीं जानती, मैं यहाँ पे आई हूँ, अपना स्टूडियो लेके हम यहाँ आए हैं और ये लोग भी अपने आप यहाँ आए हैं। बच्चा जानता है कि हरियाणा में जिस तरह से भर्तियां हो रही हैं, प्योर पारदर्शी तरीके से हो रही हैं, कोई पर्ची नहीं है। आज कांग्रेस के जो लोग ये कह रहे हैं कि हम विकास करेंगे, तो वहां विकास नहीं, वहां प्रॉपर्टी डीलर की दुकानें थी, प्राइवेट लिमिटेड फर्म थी, वहां उनके जो सेकेंडरी जो प्रतिष्ठान थे, उन प्रतिष्ठानों में अलग अलग लोग जुड़े हुए थे, कोई हुड्डा से जुड़ा है, कोई तमर से जुड़ा हुआ है, कोई सुरजेवाड़ा से जुड़ा है। तो उस तरह की वो लोग व्यवसाय है, ये राजनीति है, आप राजनीति कर रहे हैं। हम जन सेवा वाली राजनीति, लोकतांत्रिक राजनीति, जिसमें जनता की सेवा ही एकमात्र उद्देश्य है। ठीक है अजय गोलिया जी, क्या मैं आप लोग थोड़ा सा शांति बनाए रखें, मैं बीच में आऊंगी, आपके सवाल भी लूंगी, आप प्लीज थोड़ा सा शांति बनाए रखें तो मंच पर बात हो पाएगी। अजय जी, क्या लग रहा है सब इतना अच्छा है तो फिर आपकी नई पार्टी की जगह ही क्या थी हरियाणा में, जब भारतीय जनता पार्टी ने इतने काम किए, कांग्रेस ने भी तमाम काम किए, अब वो फिर से वो कह रहे हैं हम सत्ता में आ रहे हैं, बीजेपी तो किसी और पार्टी को मान ही नहीं रही कि वो चुनाव में है भी या नहीं। आपको क्या लग रहा है, आपकी नई पार्टी कितना कमाल कर पाएगी? देखिए प्रतिमा जी, कह देने भर से बात नहीं होती, सीधे स्पष्ट सवाल पूछते हैं कि प्रत्येक जिले में एक मेडिकल की कॉलेज की बात भाजपा के लोग करते थे। ये झज्जर जिले का मेडिकल कॉलेज बता दे कि कौन से गांव में खुला है जहां हमारे बच्चे और बेटियां पढ़ रहे हो, एक कॉलेज का नाम बताएं। मैं पूछना चाहता हूं, ये तरक्की की बात करते हैं, प्रगति की बात करते हैं, बादली विधानसभा का एक कॉलेज माछरौली में जो ये कहते हैं वो मंदिर में चल रहा है, जो बादली का थाना है वो दानदेव धर्मशाला में चल रहा है। अगर इसको प्रगति और उन्नति मानते हैं तो मैं मानता हूं इन्होंने तरक्की करी है। अगर ये कह रहे हैं इन्होंने नौकरियां दी हैं, आज बेरोजगारी के मामले में हरियाणा समूचे भारतवर्ष में पहले नंबर पे है। बेटियों की अस्मत लूटी जाती है, मुख्यमंत्री कह देते हैं छोटी मोटी घटनाएं, हम इस ओर ध्यान नहीं देता। गैंगरेप के मामले में हरियाणा प्रदेश नंबर 1 पर है, रोजगार बच्चों को मिला नहीं, ये किस बात को तरक्की कहते हैं? अगर बेटियों की अस्मत लूटे जाने को, रोजगारी घट जाने को, बेरोजगारी बढ़ जाने को ये तरक्की और प्रगति कहते हैं तो मैं मानता हूं इन्होंने करी है। नहीं तो एक कॉलेज का नाम बताएं, मेडिकल कॉलेज का नाम बताएं, बसों की संख्या बढ़ाई हो वो बताएं, ये होती है तरक्की। प्रतिमा जी, मैं बीच में टोकना चाहूंगा, अजय भाई की बात का जवाब देना चाहूंगा कि हमने 5,500 करोड़ की लागत से कैंसर इंस्टीट्यूट एम्स मार्सा में स्थापित किया है। दूसरा माछरौली में कॉलेज बन रहा है। हमने बादली, सुनो बादली, सुनिए
देखिए जनता है, ये झूठ नहीं सुन रही है, ये पब्लिक। एक मिनट प्लीज आप लोग शोर मत मचाइए, बात नहीं हो पाएगी। नेताजी झूठ बोल रहे हैं, नेताजी झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। कहाँ पे स्थापित किया, कहाँ स्थापित किया? एम्स कहाँ बन के तैयार हो गया? कहाँ पे लोगों का इलाज हो रहा है? प्रतिमा जी, मैं आंकड़ों की बात कर रहा हूँ, हु से कुछ नहीं चलेगा, सीटी बजाने से हुई करने से कुछ नहीं होगा, मैं आंकड़ों की बात कर रहा हूँ। ठीक है, आप आंकड़ों की बात हम भी कर रहे हैं, हम भी आंकड़ों की बात कर रहे हैं, हम भी आंकड़ों की बात ही कर रहे हैं। बादली को हमने ब्लॉक बनाया, तहसील बनाया और सब डिवीजन बनाया। नहीं तो बादली में फिर क्यों इतना विरोध है? आपकी सरकार में तो मंत्री भी रहे, अब क्यों इतना विरोध फिर मंत्री साहब का हो रहा है? आप किस विरोध की बात कर रहे हैं? नहीं हुआ, आप ग्राउंड जीरो पे जाइए, ग्राउंड जीरो पे जाइए। ग्राउंड पे ही है जनाब, अपना स्टूडियो लेकर तो पूरे ग्राउंड पे आ गए। इसके अलावा भी मेरी पूरी टीम अलग अलग विधानसभा में जाके लोगों से बात कर रही है। आप अपना अगर नहीं, जो हकीकत है, जो हकीकत है आपको माननी पड़ेगी। हकीकत मैं जो कह रहा हूँ वही है। मंत्री जी का कोई विरोध नहीं है? नहीं, कोई विरोध नहीं है मंत्री जी का। मंत्री जी के बिल्कुल लोग पूरा बिल्कुल, मंत्री जी का कोई विरोध नहीं, कहीं भी विरोध नहीं है। मंत्री जी ने, देखो मैं आपको गिनाता हूं, देखिए लोग बता रहे हैं, आपके बोलने से नहीं होगा। आप तो कहेंगे आपको तो पार्टी को डिफेंड करना है, मंत्री साहब को डिफेंड करना है, आपकी मजबूरी, आपको बोलना पड़ेगा। लेकिन जो हकीकत है लफाजी से डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं लफाजी से नहीं कर रहा हूँ, मैं आंकड़ों की बात कर रहा हूँ। KMP हमने बनाया 5,500 करोड़ की लागत से, कैंसर इंस्टीट्यूट हमने बनाया। और बादली में आज बादली के गाँव में ये झूठ बोलने की अनूप बादली के गाँव में 83 गाँव में और व्यायामशालाएं बनाई हैं। आप यहाँ पर अनूप जी, ये भारतीय जनता पार्टी बहुत ही झूठी पार्टी है, भारतीय झूठ पार्टी है। KMP का क्या आपने टेंडर किया? अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो सरकारी रिकॉर्ड से माननीय मंत्री की जांच करा ले। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, अगर आंकड़ों में मैं झूठ बोल रहा हूँ तो माननीय मंत्री की जांच करा ले। और अगर वो सही पाई तो, अगर गलत पाई तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। ठीक है, मंत्री जी राजनीति छोड़े। अनूप जी आपके नेता आ नहीं रहे हैं, वो तो पहले ही मैदान छोड़ रहे हैं। एक मिनट पवन जी, अब आपसे मैं इस पे फटाफट जल्दी से कमेंट ले लेती हूँ। तमाम दावे कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, आपको क्या लग रहा है? आपकी पार्टी तो लगातार कमजोर होती जा रही है। आज रामपाल माजरा भी भारतीय जनता पार्टी में चले गए। मुसीबत है आपकी पार्टी के लिए असल में विधानसभा चुनाव? मैडम कोई मुसीबत नहीं है। लोकदल पार्टी जो है नेता बनाने, थोड़ा माइक अपने, लोकदल पार्टी नेता बनाने की नर्सरी है। ये जो भाग करके गए हैं ये नेता बने बनाए नहीं आए थे, ये चौधरी देवीलाल ने बनाए थे। आज चाहे अशोक अरोड़ा की बात ले लो, चाहे और किसी की भी ले लो, दुकान पर से उठा करके। और नेता गए हैं, जनता हमारी आज भी हमारे साथ है, नेता और बना दिए जाएंगे। और जहाँ तक ये भाई KMP की बात कर रहा है, KMP का जो है आधारशिला लोकदल पार्टी के राज के अंदर रखी गई थी। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने उसका शिलान्यास किया था। उस जमीन की रिक्वायरमेंट जो है लोकदल पार्टी के राज के अंदर हुई थी। सारा का सारा जो है उसके ऊपर काम चालू हो गया था, बल्कि कांग्रेस पार्टी के राज के अंदर 10 साल तक वो बंद रहा। और बीजेपी के राज में भी वो आखिर में उन्होंने जो है कुछ थोड़ा बहुत करके चलाया है। जो KMP जो चौधरी देवीलाल और चौधरी ओम प्रकाश थोड़ा बहुत करके नहीं, 8 लेन का रोड चालू है और उसमें लागत आई 5,500 करोड़ रुपए। आप बार KMP कर रहे हैं। KMP की परेशानियों का क्रेडिट भी आप खुद ले लीजिए। फिर KMP में इतने बड़े जो गड्ढे हो रहे हैं उसका क्रेडिट भी आप लोग ले लीजिए। आप कह रहे हैं कि हमने बनवा दिया, आपने चालू करवा दिया, लेकिन उसमें बनते ही जो खड्डे होने लगे, बनते ही जो अनियमितताएं उसमें शामिल आई, वो आपको नजर नहीं आई? वो आपको नजर नहीं आई? देखिए, वो आपको नजर नहीं आई? अजय जी आ रही हूँ, एक मैं आपको यही बता रहा हूँ। नया सड़क होने के कारण तुरंत बारिश हो गई और उसमें एक आध जगह गड्ढे हुए हैं, लेकिन तो ऐसा क्या आपने सामान बना लिया? आपने क्या सामान उसमें यूज किया बनाने में, जो बारिश होते ही तुरंत उसमें इतने बड़े बड़े गड्ढे हो गए? बिल्कुल एक नंबर का क्लास 1 का एक नंबर का सामान इतनी जल्दी खराब नहीं हो सकता है। बिल्कुल, एक नंबर का सामान इतनी जल्दी खराब नहीं हो सकता है। आज भी वहाँ पे लाइटें नहीं जलती हैं, आज भी आपके KMP पे लाइटें नहीं जलती। आप कौन सी बात कर रहे हैं? शायद आप गई नहीं अभी आजकल, आपको ज्ञात नहीं है, आप शायद गए नहीं होंगे। आप वहाँ गए नहीं होंगे, हम वहाँ जाते हैं, हम हर बार और हर रोज वहीं से ही जाते हैं। आज शाम को विजिट करिए। नहीं, शाम को मैंने वहीं से ही जाना है जनाब, आप चिंता मत कीजिए। नहीं, लगी है। कितने दिन पहले से?
नहीं। कितने दिन पहले से? अभी लगभग 1 महीने से चल रही है। नहीं नहीं नहीं, मैं आता जाता हूँ, मैं खुद आती जाती हूँ वहाँ से, मैं खुद वहाँ से आती हो जाती सकता हूँ। है कभी आप गई हो, कोई टेक्निकल फॉल्ट के कारण ना जली मिली हो, लेकिन वहाँ जलती हैं। आप नहीं नहीं, देखिए, मैं आज भी शाम को मैंने गोहाना ही जाना है, तो मैं वहाँ जाते हुए देखती हुई जाऊंगी। ठीक है अजय जी, आप जाओगे तो बिल्कुल देखते जाना। करोड़ों रुपए का सोलर लाइट लगी। अच्छा, तो वहाँ पे घोटाला नहीं हुआ क्या? अच्छा सामान यूज किया था केएमपी बनाने में। इस सरकार में घोटाले की कोई गुंजाइश नहीं तो है। इतने बड़े बड़े गड्ढे कैसे हो रहे हैं? इतने बड़े बड़े गड्ढे कैसे हो रहे हैं? इतने बड़े बड़े गड्ढे कैसे हो रहे हैं? आप प्रूफ दीजिए, नहीं प्रूफ हुए, दीजिए, नहीं मुख्यमंत्री हुए, जी जांच कराएंगे। गड्ढे नहीं हुए, कोई घोटाला नहीं है। वो तो ये चलिए, सरकार फिर ईमानदार सरकार है। शायद अखबार आप पढ़ते नहीं, खबरें आप देखते नहीं, तो मालूम आपको मैं होगा नहीं पूरे कि आपने जो अखबार चीजें पढ़ता बनाई हूँ, है। नहीं नहीं नहीं, पूरे सारी चीजें अगर देखता पढ़ा हूँ। होता तो पता होता लेकिन आपको। अजय आप गुड़िया बताइए, जी, आप ठीक है, बताइए, मैं तो आप बता रही हूँ, मुख्यमंत्री जी मैं बार-बार कह रहे हैं। मैं तो बता रही हूँ। मुख्यमंत्री जी बार-बार कह रहे हैं, कोई बात हो तो लाइए, एजेंसियों से जांच कराएंगे। आप सुनते कहाँ हैं? घोटाले मुख्यमंत्री करने जी? वाले लोग नहीं, अभी नहीं, अंदर जाने वाले हैं। मुख्यमंत्री जी को, मुख्यमंत्री जी ने पूरी तैयारी कर ली है। नहीं, भले ही जिस तरह कर से ली हो, जो लोग लेकिन जिन्होंने मुख्यमंत्री इस जी को पर अच्छी अच्छी लूटा। बातें अच्छी लगती हैं, अच्छी अच्छी बातें अच्छी लगती आप बताइए हैं, ना। अच्छी अच्छी आप बातें घोटाला अच्छी लगती बताइए है ना। मुख्यमंत्री। आप मैं तो बताइए बता रही घोटाला। हूँ आपको, कौन सा मैं तो घोटाला? बता रही हूँ। प्रूफ दीजिए। आप तो खबर दे प्रूफ सकते हैं, दीजिए। खबर हमने मैं दिखाई देखता थी, हूँ, मैं हमने देखता खबर हूँ, दिखाई थी। मैं देखता हूँ। वीडियो चाहिए होगी तो ऐसे ऑफिस में आ देखिए, जाइएगा, मैं आपको देखिए, वीडियो दे दूंगी। कहने से और नहीं कागजों नहीं, से काम नहीं चलेगा। मैं कहती आप नहीं प्रमाण दीजिए। हूँ, मैं कह रही हूँ प्रमाण आपको, दीजिए। मैं आपको प्रमाण नहीं, दे रही कहने से काम हूँ। नहीं आप चलेगा। चलिए ऑफिस में, हमारे हेड ऑफिस में चलिए, वहाँ से वीडियो ले लीजिएगा। ठीक है, आप प्रमाण दीजिए, आप मत मानिए जनाब, आप शायद पढ़ते नहीं है तो आपको ज्यादा ज्ञान नहीं है कि चल क्या रहा है आसपास में। आप लोगों ने, आप तमाम मेरे साथ पैनलिस्ट भी मंच पे हैं, आपने केएमपी में वो गड्ढे देखे थे जो बरसात में इतने बड़े से गड्ढे हो गए थे उसके अंदर? देखिए, केएमपी में न केवल गड्ढे हो रहे हैं, नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स आर इंक्रीजिंग। जब से केएमपी हुआ है, घोटाले किए इन्होंने लोकदल के राज में, कांग्रेस के राज में। कोई भी परियोजना शुरू एकदम से कंप्लीट नहीं हो जाती। बीजेपी ने जब उसको पूरा करने का काम, ये जिसका बात कर रहे हैं ना, उसमें इतने ज्यादा गड्ढे हैं, इतने एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, टोल की वहां पर दिक्कत है, लाइट्स वहां लगी नहीं है, खंबे वहां रास्ते में पड़े हुए हैं। और इन्होंने तो केवल और केवल, बीजेपी जैसे भारतीय जनता पार्टी पूरी ही झूठी पार्टी है, इन्होंने केवल और केवल पैसा कमाने का काम किया। इनके नेताओं की वीडियो वायरल हो रही है कि करप्शन के किस तरह से उनके ऊपर चार्जेस लग रहे हैं। और ये बात कर रहे थे अभी एम्स की। एम्स हमारे समय में एक्सटेंशन सेंटर दिल्ली एम्स का पार्ट 2 यहाँ पर बना, उसकी ओपीडी शुरू हुई, उसका काम शुरू हुआ। कैंसर इंस्टीट्यूट का काम हमारे समय में शुरू हुआ, केवल इन्होंने भूमि पूजन करने का काम किया। कैंसर इंस्टीट्यूट के अलावा हमारे भाई खड़े हैं बीजेपी के, पहली बात तो इनके मंत्री जी भाग ही जाते हैं, मंच पे आते ही नहीं, भेज देते हैं। अब इनसे हम क्या बहस करें? ये बता दें उस एम्स और कैंसर इंस्टीट्यूट के साथ और कौन सी 11 संस्थाएं थी जो कि यहाँ पर हजारों करोड़ रुपए के लागत से यहाँ पर सैंक्शन थी। और वो बता दें, आईआईटी दिल्ली का एक्सटेंशन सेंटर जिसका पल्लम राजू जी ने फाउंडेशन स्टोन रखा था, उसकी क्या स्थिति है? 2 महीने पहले डीसी महोदय के बीच में और भारत सरकार से अफसर यहाँ पर आकर कहते हैं हम आईआईटी का एक्सटेंशन सेंटर खोलेंगे। आप हमें बताएं, इस सरकार ने मनेठी में एम्स की घोषणा की थी, लोकसभा में उसके नाम पर वोट लेने का काम किया। मनेठी और रेवाड़ी की जनता के साथ भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने और राज्य सरकार ने धोखा करने का काम किया। अगर मनेठी में आज ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट बनता है, हम उसका स्वागत करते, लेकिन केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी वोट देने के नाम पर, झूठ का प्रचार करने के नाम पर, बहकाने के नाम पर, भाईचारे को खराब करने के नाम पर, मैं पूछना चाहती हूं, एक भी काम गिनवा दे, एक भी काम मेरे झज्जर विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी के नेताओं ने किया हो। केवल और केवल मुख्यमंत्री जी आते हैं, फीता काट के चले जाते हैं, मंत्री जी आते हैं, हमारे जो ऑडिटोरियम बनाया, यहाँ पर स्टूडेंट्स खड़े होंगे, नेहरू कॉलेज में हमने साइंस ब्लॉक बनवाई, कॉमर्स ब्लॉक बनवाई, 1000 कैपेसिटी का ऑडिटोरियम बनाया। बीजेपी के नेता वो सरकारी बिल्डिंग्स को भी जो है इसका इस्तेमाल करते हैं, बीजेपी के झंडे बैनर पोस्टर लगाकर वहां पर मीटिंग्स करते हैं। और संवाद भवन, जितनी भी हमारी सरकारी बिल्डिंग्स हैं, बीजेपी ने उसका दुरुपयोग करने का काम किया है। आज बिजली के बिल ये दे नहीं पा रहे हैं। मैं एक और बात कहना चाहूंगी, हमने पूरे अपने विधानसभा क्षेत्र में मेरा गांव मेरा बगिया कार्यक्रम चलाया। हर गांव में एनक्रोचमेंट हटाकर हमने पार्क बनवाए। हमने शहर में बहुत सुंदर सुंदर राव मंगली राम पार्क बनवाया, बहुत सुंदर पार्क। हमने माथुराम जी के नाम से पार्क बनवाया।
टाउन सिटी में पार्क बनवाया, म्युनिसिपल कमेटी का पार्क बनवाया, शहीदी पार्क में काम करवाया। मैं अभी 2-3 दिन पहले जब गई थी, वहां पर बहन बेटियों ने हमें सांप पकड़ पकड़ कर दिखाए, गाय वहां पर जा रही है। तो पूरी तरह से यहां से जो बादली से मंत्री हैं, कहते हैं हमने नगर पालिका से नगर परिषद कर दिया। मैं पूछना चाहती हूं कितना पैसा उनकी जेब में जाता है। करप्शन का अड्डा बन चुके हैं आज यहाँ के चेयरमैन और यहाँ के पार्षद जो हैं, केवल और केवल पैसा खाने का काम करते हैं। जब मैंने उच्च अधिकारियों से इसकी कंप्लेंट की, इस पर जांच बैठी है और आज इस समय जो है, इस समय उनकी जांच बैठ रही है। जिसने भी करप्शन की है हम उसको छोड़ेंगे नहीं। क्या मुख्यमंत्री जी तैयारी कर रहे हैं जेल में भेजने की? जेल में तो हमारी कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी और आपके काले कारनामों को देखते हुए जेल में जाने का रास्ता सुनिश्चित करेंगे। सबसे पहले गंभीर आरोप है। सबसे पहले तो प्रतिमा जी मैं ये कहना चाहूंगा, जिस तरह से मेरी बड़ी बहन माननीय पूर्व मुख्यमंत्री गीता जी ने कहा है कि भ्रष्टाचार की जो बात है, मुख्यमंत्री तो हमारी पूर्व मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री नहीं थे। देखिए मैं तभी तो कह रहे आप पढ़ते नहीं है। देखिए हम तो यही कामना करते हैं, थोड़ा पढ़ लिया कीजिए, थोड़ा पढ़ लिया कीजिए। देखिए हम तो यही कामना करते हैं गीता जी एक दिन मुख्यमंत्री बने, इस प्रदेश की बागडोर संभाले, हमारी कामना है। देखिए हम ये कहता हूँ, कोई इनसे पूछने वाला हो, ये पारदर्शी सरकार की बात करते हैं। मंत्री जी का विभाग है फिशरी डिपार्टमेंट, मत्स्य विभाग। 90 वैकेंसियां थी भाई, 96 लग गए, 96 सारी भर्ती कैंसिल करनी पड़ी। 90 में 96 बिना पारदर्शी कैसे लगा दिया इन्होंने? एसडीओ लगाए 80, देखिए सबसे पहले 80 एसडीओ लगाए, 2 सिर्फ हरियाणा के, 78 लगाए। कभी कोई गुजरात से लगा दिया, कभी कोई बिहार से लगा दिया, कोई उत्तर प्रदेश से। वे 78 बच्चे इन बच्चों में से क्यों नहीं लगाए भाई? 78 बच्चे इन्होंने बाहर के लगाए। नहीं देखिए, अगर आप हरियाणा एक हरियाणवी एक की बात करते हैं तो आप हरियाणवियों को तवज्जो क्यों नहीं? हाँ, रिकॉर्ड की बात। 1 मिनट दीजिए। देखिए जो भर्ती की बात है वो जनता जानती है, और जो 96 लगे हैं वो मेरिट के बेस पे लगे, पहली बात। दूसरी बात, नहीं जब 90 पोस्ट है, आप 90 पोस्ट से 96 कैसे लगा सकते हैं? भाई आप सुनिए, कोर्ट ने भर्ती कैंसिल करी, कोर्ट ने भर्ती कैंसिल करी। सबसे पहले मंत्री जी को लगाने लगाई कि आप कम से कम अपने विभाग का तो ध्यान रखें। 90 वैकेंसी 96 लगा दिए, कोर्ट ने भर्ती कैंसिल कर दी। गीता जी के सवाल का जवाब दे दूं एक बार मैं, अजय जी, फिर मैं आपके पास आऊंगा। आपका तो अस्तित्व भी नहीं बचा है। पहले मैं ये बता दूं कि हमारी सरकार, वो किसका अस्तित्व है किसका नहीं, आप चिंता मत कीजिए, आप इतना मत कीजिए। हमारी सरकार किसी वाड्रा को जमीन नहीं देती, गांधी परिवार को लैंड ग्रैबर नहीं है। रिलायंस को जो एनओसी जोन था, यहाँ SEZ बनाया, पहले लोगों की जमीन लूटी कि यहाँ ये करेंगे वो करेंगे, और फिर लूट के रिलायंस को दे दिया। आज तक वहाँ गधे घूम रहे हैं, देखना ये होता है भ्रष्टाचार। आपकी सरकार ने रिलायंस को क्या क्या दिया? नहीं आपकी सरकार ने रिलायंस को क्या क्या दिया है? आपकी सरकार ने रिलायंस को क्या क्या दिया है? आप BSNL का भट्टा बैठा दिया आपने, जियो को पूरी पावर दे रखी है, जियो कुछ भी करे, जियो पूरा धमाल मचे। बात जियो की नहीं है, नहीं बात है, आप है, बात है। कौन कहता है BSNL का भट्टा नहीं बैठा, चल रहा है, नहीं बैठा। अगर रिलायंस अपना काम कर रहा है, नहीं अच्छा कर अगर रहा है, आप तो उसमें हमारी क्या गलती है? नहीं तो आप अपनी सरकारी कंपनी को आप सशक्त नहीं कर सकते थे? आप क्यों प्राइवेट कंपनियों को इतना फायदा पहुंचा रहे हैं? सरकारी कंपनी दुरुस्त तरीके से चल रही है। मैं भी BSNL यूज कर रहा हूँ, मैं तो पूरे देश में घूमता हूँ, मुझे कभी नहीं लगा कि BSNL में कोई जियो की एडवर्टीजमेंट करते हैं। BSNL बंद होने को आ गई, इंडस्ट्रीज हमारी बंद होने को आ गई, बच्चे हमारे। आपके फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमण जी की स्टेटमेंट आप पढ़ लें। देखिए गुड़गांव में हजारों लोग हो गए, ऑटोमोबाइल एजेंसी बंद हो गई। आप पारदर्शिता, नौकरियों में पारदर्शिता बात करता हूँ। मेरी बात सुनिए, पारदर्शी की बात मैं यहाँ पे, मैं आज बात यहाँ पे कर रही हूँ। नहीं मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। नहीं अगर आप कह रहे हैं अगर सरकार की नीयत में खोट होता, एक एक करके प्लीज, एक एक करके बात कीजिए। मनोहर लाल जी के तो बच्चे नहीं है, मनोहर लाल जी के तो बच्चे नहीं है, जिनके बच्चे है ना उनकी वीडियो वायरल हो रही है, करप्शन की और धमकियों की वीडियो वायरल हो रही है। बाकी का अस्तित्व खत्म। नहीं एक एक करके बात, कांग्रेस की बौखलाहट, बाकी सब खत्म। अरे सुनिए तो सही, बौखलाहट किसकी है किसकी नहीं पता चल जाएगा, बहुत जल्दी वोटिंग हो जाएगी, चुनाव है, देख लेंगे किसको कितनी वोट मिलती है। अभी काम की बात करते हैं। आप कह रहे हैं हमने बहुत सी रोजगार दे दिए, पारदर्शी ढंग
दे दिए, हरियाणा के युवाओं को कितना मिला, मेरा ये सवाल है आपसे। सभी हरियाणा के युवाओं को मिला, सभी बाहर से कौन आ गया? सभी हरियाणा के युवाओं को मिला। पाकिस्तान से नहीं आया, पाकिस्तान से कोई भर्ती होने नहीं आया हरियाणा में। हरियाणा के लोग भर्ती हुए हैं। अच्छा, हरियाणा में हरियाणा के बच्चे। अच्छा, और कितने लोगों के इंटरव्यू आए, कितने लोगों ने बात कहा कर रहे कि हैं। हाँ बिल्कुल रिकॉर्ड की बात बिल्कुल। है। हरियाणा प्रदेश के 80 में से कुल 2 बच्चे थे, 2 78 बाहर के गुजराती लगा दिया, गुजराती जनता को बरगलाने की गुजराती बातें लगा दिया, हैं। गुजराती जनता ऐसे बहकावे में नहीं गुड़गांव आएगी। में 18 आज लाख की नौकरियां जनता हैं। मनोहर लाल जी के साथ है, गुड़गांव में ऐसे 18 बहकावे में लाख नहीं नौकरियां आएगी। हैं। अनूप जी, हमारे अजय बच्चों को गुड़िया जी, 10% भी नौकरियां नहीं है। एक मिनट, अनूप जी, देखिए, अनूप जी, जो शासन अनूप की जी, संस्कृति अनूप मनोहर जी, लाल जी ने अनूप बदली जी, है, अनूप जी, उससे लोग अनूप खुश जी, हैं। ब्रेक लगा लीजिए, ब्रेक लगा लीजिए, ब्रेक लगा लीजिए, ब्रेक लगा लीजिए। यहाँ मनोहर लाल जी की वाहवाही करने के लिए मैंने नहीं बुलाया, मुद्दों पे बात करने के लिए आपको बुलाया है। अपनी रैली कीजिएगा, वहां पे जमकर उनका गुणगान कीजिएगा। यहाँ पे सिर्फ काम की बात होनी चाहिए, वो मैं आपसे अनुरोध कर रही हूँ। आप युवाओं को रोजगार की बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि नहीं, आपने हरियाणा के कितने युवाओं को रोजगार दिया? आप एसडीओ भर्ती कर रहे हैं, हरियाणा के उसमें हमने महज 2 हरियाणा युवा के थे। 55,000 नहीं, लोगों सुनिए को तो रोजगार सही, दिया आप हरियाणा के सुनिए तो युवाओं सही, को। सुनिए तो सही। आपने ग्रुप डी के लिए आवेदन देखे आपने कितने आए, आपने कितने युवाओं को रोजगार दिया, और वो लोग जो आपने ग्रुप डी की नौकरियां जिनको दी, उन्होंने कितनी पढ़ाई की हुई थी? आज के मजाक नहीं हो रहा है क्या पढ़े लिखे युवाओं के साथ? प्रतिमा जी, मैं आपको बताऊं कि हरियाणा में जो आज की भर्ती का सिस्टम है ना, वो इतना पारदर्शी और इतना सिस्टमैटिक है। अरे आप पारदर्शी लेके बैठ जाएंगे। अगर मैंने एमफिल करी है, अगर मैंने, मेरी बात सुनिए, अगर मेरी बात सुनिए, पहले आप मेरी बात सुनिए। नहीं, आप मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए। मतलब हरियाणा वाले योग्य नहीं है, हरियाणा वाले योग्य नहीं है, मतलब हरियाणा वाले भर्ती हो रहे हैं, योग्य नहीं है, 55,000 ठीक लोग। है, हरियाणा वाले अयोग्य हैं। अयोग्य नहीं, आप ही तो कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि बाहर के बच्चे, अगर आप नहीं, अगर की बात नहीं है। आपने ये कहा, अनूप जी, आपने ये कहा कि हरियाणा के बच्चे योग्य नहीं है, इसलिए बाहर के बच्चे योग्य बच्चे हमने लगाए हैं। यहाँ कमरों में लिस्टें नहीं बनती, लग रहा है क्या? प्रतिमा जी, एक मिनट आती हूँ, अजय जी आपके पास। हाँ, प्रतिमा जी, ग्रामीणांचल में बसने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए ये जगह मंदिर के समान है, क्योंकि अपनी फसल को लेकर के हर किसान, ग्रामीण अंचल में बसने वाला व्यक्ति यहाँ आता है। हाँ। सरसों की खरीद कब हुई थी भाई? आज तक पेमेंट मिल ली? बताओ, आज तक सरसों की खरीद की पेमेंट इन्होंने नहीं दी, और ये किसान के भले की बात करते हैं। नहीं, ये गांव में स्टार रेटिंग की बात कर रहे हैं, किसान हितैषी सरकार अपने आप को बताते ये हैं। सामने बैठे हैं, हर किसान के लिए ये जगह मंदिर के बराबर नहीं, है। आप देखिए, एक मिनट, आप सुनिए। सुनो, इनमें से एक आदमी ऐसा है जो जिसने सरसों बेची हो, पैसे नहीं मिले हो। कितने दिखाइए, ले पर्ची लेके आओ, पर्ची लेके आओ शाम तक। ठीक है, आप बैठ जाइए, प्लीज बैठ जाइए। मैं आती हूँ, मैं आप लोगों के पास मजे लेने वाले लोग हैं। मैं आऊंगी, आप बैठ जाइए। पर्ची लेके आओ, ले आओ। कहाँ, किसके पास पैसा बचा? ले एक भी आदमी आ जाए, एक मिनट, जिसके सरसों के पैसे नहीं मिले, एक भी आदमी आ जाए। एक मिनट, अनूप जी, एक मिनट। आप शाम सबसे तक रिक्वेस्ट पैसे है, मिलेंगे। आप प्लीज पीछे हो शाम जाइए, तक आप पीछे हो पैसे जाइए, मिलेंगे, शाम प्लीज तक। आप प्लीज पीछे हो जाइए। ये अनूप सब जी, बकवास एक करने वाले मिनट, राजनीतिक अनूप लोग जी, हैं। एक आप मिनट, समझिए। एक मिनट, आप समझिए, यहाँ पे लोगों की समझ रहा बकवास हूं। करने वाली मैं बात समझ मत रहा हूं, बोलिए, मैं मत समझ बोलिए। रहा हूं। आप इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं यहाँ पर। ये बिल्कुल एक आदमी बुलाइए। आप लोग क्या काम कर रहे हैं? आप लोग क्या काम? एक आदमी बुलाइए जिसके पैसे बकाया। मैं आपको बता रही हूं। एक आदमी, सुनिए, छोड़िए। एक आदमी बुलाइए। मैं जा रही हूँ, मैं जा रही हूँ, मेरी बात प्रतिमा सुनिए। जी, वो बुजुर्ग खड़े हैं। हाँ। वो बुजुर्ग खड़े हैं, क्या वो झूठ बोलने का काम कर रहे हैं? नहीं, पर्ची मंगाइए कोई साहब। ये बुजुर्ग खड़े हैं, ये झूठ उनके बोलने पैसे का काम बताइए कर रहे हैं। बहुत प्रतिमा जी, ये तो आप एक बात बताइए, आप अमाउंट, ये तो एक बात बताइए। आप जब अमाउंट किसान की बताइए, समस्या की बात होगी अमाउंट ना, बताइए, ये तो आप कपड़े अमाउंट फाड़ बताइए। करके- अनूप ये जी, तो कपड़े फाड़ आदमी का अमाउंट बताइए। अनूप जी, आप थोड़ी से धैर्य रखिए और सुन मैं लीजिए, पूर्ण और सुन रूप से- लीजिए, मैं और पूर्ण सुन रूप से लीजिए। धैर्यवान हूँ। मैं पूर्ण रूप से धैर्यवान हूँ, लेकिन बुजुर्ग जो कह रहे हैं कि सरसों का पैसा नहीं मिला, उसका अमाउंट बताइए। चलिए, ठीक और है, पर्ची को एक छोड़िए, मिनट, अमाउंट बताइए। अरे कितना आप अमाउंट 2 है? मिनट रुकेंगे, मैं नीचे जाऊंगी, उनके पास सब सवालों के जवाब आप लूंगी। जाइए, आप ये जाइए, कह रहे हैं कोई दिक्कत पारदर्शी नहीं। सरकार। एक वाक्य मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहती हूँ, मेरे हिसार के पत्रकार के साथ। उसने खबर भेजी हिसार से और दिखाया कि कैसे पूरा गेहूं वहां पे बारिश में पूरा भीग के, अनाज सड़ गल के खराब हो गया है।
वहां पे खाद्य आपूर्ति विभाग ने मेरे पत्रकार के खिलाफ ही केस कर दिया और बोल दिया कि आप झूठी खबर दिखा रहे हैं। ये तो हाल है, ये तो हाल है। आप पत्रकारों को छोड़ नहीं रहे, आप क्या बात कर रहे हैं? काम कानून व्यवस्था का काम है। ये कानून नहीं, सरकार की जिम्मेवारी है। अगर कानून हरियाणा का गृह मंत्री कौन है? हरियाणा का गृह मंत्री कौन है? हरियाणा का गृह मंत्री कौन है? माननीय कौन है? गृह मंत्री जी हाँ, तो किसकी जिम्मेदारी है? पुलिस का काम सही से हो रहा है या नहीं, ये देखना किसकी जिम्मेदारी है? ये भी कह चुके हैं अगर मैं गलती करता हूँ तो कानून के हिसाब से मेरे ऊपर। अरे तो आपका विभाग गलती कर रहा है। अगर विभाग गलती कर रहा है तो मेरे पत्रकार के खिलाफ FIR क्यों? किसके खिलाफ? मेरे पत्रकार के खिलाफ उसने FIR गलती क्यों? की होगी। क्या गलती की होगी? होगी। अगर अनाज सड़ रहा है, गल रहा है, वो खबर दिखा दे तो वो गलती है क्या? वो आप FIR पढ़िए, उसमें जो धाराएं लगी हैं भाई साहब, उस हिसाब से, उसके हिसाब आपकी से सरकार अगर उसने है, गलती की है आपकी तो मुकदमा सरकार दर्ज है। होगा। गुंडागर्दी करने के लिए, पत्रकारों पे हमारे दबाव यहाँ डालने के लिए आप गुंडागर्दी की कुछ कोई भी कर जगह सकते नहीं हैं। है। हमारे यहाँ सबका साथ, सबका विकास। नहीं, वो देखा, गुंडागर्दी नाम वो की चीज सबने हमारे देखा स्टेट में है ही नहीं। कितना विकास है, सबने देख लिया है। प्रतिमा जी एक देखिए, चीज बताएं। हरियाणा एक, हरियाणवी एक। बोलने से नहीं सबका होगा, साथ, सबका बोलने से विकास। नहीं होगा, हमारे बोलने यहाँ से नहीं होगा, गुंडागर्दी, बोलने से नहीं बदमाशी, होगा, बेईमानी, बोलने से नहीं भ्रष्टाचार होगा। के लिए कोई जगह नहीं करके है। दिखाइए अजय गुलिया जी। प्रतिमा जी एक चीज बताएं, ताड़ी कप्तान को तो गाड़ी भी कप्तान को मिलनी चाहिए ना। बिल्कुल। 81 बच्चे सरकारी गोलियों से मार दिए, आज तक किसी को कोई दोषी पकड़ा क्या? खुद इनके मुख्यमंत्री मानते थे कि इनका एक सांसद लिप्त है, इनके मंत्री लिप्त है, और इनके मंत्रियों को यहाँ से तो लूट का माल भी बरामद हुआ। उनको प्रमोशन देने का इन्होंने काम किया। हमारे बच्चों को न्याय क्यों नहीं मिला? हमारे हरियाणा प्रदेश के लोगों को न्याय मिलना चाहिए था। गुड़िया साहब, राजनीति बातों से नहीं चलती। आप अपना राजनीति अस्तित्व बातों से क्यों बचाइए। नहीं चलती? आप अपनी आप पार्टी उनके को बचाइए। सबसे ज्यादा बातों से तो आप हरियाणा चला रहे हैं। क्या था? आप हरियाणा में है ही नहीं। आप हरियाणा का भविष्य बन जाएंगे। हरियाणा में धनखड़ जी कहाँ आप थे भाई? भविष्य बन जाए, भूतकाल बन जाएंगे। धनखड़ जी कहाँ भूतकाल थे? बन जाएंगे। ऐसे ही झूठी राजनीति करते रहे तो हरियाणा में आप भूतकाल बन जाएंगे और बन ही ठीक है, चुके एक हैं। मिनट, एक मिनट, अब एक मिनट। आपके पास कहने के लिए कुछ है ही नहीं। एक मिनट झूठ भाई की साहब। राजनीति करने वाले लोग प्रतिमा हरियाणा जी, से खत्म हो मैं जाएंगे। एक मिनट- अब चलेगी अनूप ईमानदार जी, राजनीति, अनूप जी, सबका केवल मैं साथ और अपने सबका भाई- विकास। अनूप जी, ऐसा नहीं हो सकता है कि आप हर बात सच्ची बोल रहे हैं और यहाँ बैठा हर एक व्यक्ति झूठा हो। ऐसा नहीं हो सकता है। देखिए, प्रतिमा अगर जी- कोई सच है, अगर कुछ सच अरे है तो रुकिए। आप प्रूफ लाइए। हाँ, ठीक है, ठीक है, मुख्यमंत्री जी ठीक है। बार बार कह चुके हैं भ्रष्टाचारियों के लिए ठीक है, हमारे गीता प्रदेश जी, में कोई जगह एक नहीं मिनट भाई है, साहब, गीता कोई जी। जगह नहीं है। प्रतिमा जी, मैं कहना चाहती हूँ भारतीय जनता पार्टी की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, इसलिए हमारे भाई जी ने, अनूप जी ने उल्टा पटका पहना हुआ है एक। और ये वो बता दें कि यहाँ पर हमारे सांसद रहे भाई दीपेंद्र हुड्डा जी ने मेट्रो लेकर आए बहादुरगढ़ तक, 1 फीट उतर गया भारतीय जनता पार्टी ये मामूली बातें होती हैं। ये देखिए, जल्दबाजी में हमारे मामूली सांसद बातें भाई हैं। दीपेंद्र हुड्डा जी उल्टी यहाँ पर- गिनती नहीं। यहाँ एक पर मिनट, मेट्रो अनूप जी, है। अनूप जी, एक एक करके प्लीज, एक एक करके प्लीज, एक एक करके। 40 से हम 80 जाने वाले हैं। 80 जाने वाले हैं अब। 1 फीट अब मेट्रो हम 80 जाने बीजेपी वाले ने हैं। लेकर आए हो। अब हम हमारे 47 सांसद से भाई 80 जाने दीपेंद्र वाले हैं, हुड्डा जी रेवाड़ी झज्जर रोहतक की रेलवे लाइन लेकर आए। 1 इंच रेलवे लाइन इस सरकार ने की हो। हमारे सोनीपत में रेल कोच फैक्ट्री आई, लेकर आए हो, उसको भी वापस भेजने का काम किया। एक भी काम, हमारी जो परियोजनाएं थी बीजेपी की सरकार ने उनको बंद करने का काम किया। हमारे झज्जर में हम प्रारंभ इंस्टीट्यूट आज से 5 साल लेकर आए थे। आप इनसे उनके नाम ही पूछ लें कि हम क्या क्या परियोजनाएं लेकर आए थे। प्रारंभ इंस्टीट्यूट जो हमारा था उसकी बिल्डिंग तक नहीं बनी इनसे। जनता की आवाज सर्वोपरि होती है। हाँ। अभी मेरे एक साथी ने आकर के बताया कि 11 लाख रुपए तो उसके अटके हुए हैं। आप नीचे जाए, पता ये खड़े हैं सामने। मैं नीचे नहीं, आऊं। आप लोकतंत्र में जनता की आवाज सबसे बड़ी आवाज होती है और उसकी आवाज को सुना जाना चाहिए। 11,000 रुपए की सरसों बेच दी इसने। आपने 11,000 की सरसों बेची, 11 लाख की कहाँ है? वो बताएंगे। एक मिनट, थोड़ा सा अनूप जी, आप थोड़ा सा कंट्रोल रखिए अपने आप पर, भावनाओं को संभाल के रखिए, थोड़ा भावनाओं को संभाल के रखिए और आप सब प्लीज थोड़ा सा शांत हो जाइए। प्लीज आप शोर नहीं मचाएंगे जी। हाँ बोलिए, आप क्या परेशान? हमारे यहाँ एक किसान की 11 लाख रुपए अरे की जनाब, थोड़ा शांति रखिए, थोड़ा शांति रखिए, सुन लीजिए आप। बोलिए, आप बोलिए। मंडी में 41 नंबर दुकान पे
आप प्लीज बैठ जाइए, प्लीज बैठ जाइए, आप बैठ जाइए। एक मिनट, आप बैठेंगे वहां पे, आप वहां बैठेंगे, आप वहां बैठेंगे, आप वहां बैठेंगे। नहीं नहीं, आपको वहां बैठना पड़ेगा, आपको वहां बैठना पड़ेगा। ठीक है, आप प्लीज वहां बैठिए, आप वहां बैठेंगे, आप वहां बैठेंगे, आप वहां बैठेंगे। मेरा सभी साथियों से अनुरोध है, अपने अपने स्थान पर बैठे। हमारी की गुंडागर्दी है ये गुंडाराज कांग्रेस में था, बीजेपी में नहीं चल जाएंगे। ठीक है, इस तरीके से बात नहीं हो सकती है, इस तरीके से बात नहीं हो सकती है। आपको मैंने पहले ही कहा है कि अगर आप चाहते हैं आपके सवाल लिए जाएं तो आपको शांति से बैठना पड़ेगा। ठीक है, ये सरसों के पैसे इस किसान को नहीं, क्या लिखा है, राज 5% महावीर पटौदा से है। हाँ, उनके पैसे नहीं आए। ठीक है, आप प्लीज वहां बैठ जाइए। देखिए, हम इतनी दूर से अपना स्टूडियो आपके बीच में लेके आए हैं और आपकी बात को सुनने के लिए ही लेकर आए हैं। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो मैं नीचे आके आपसे बात नहीं कर पाऊंगी, मुझे यहीं से इस शो को खत्म करना पड़ेगा। देखिए, आप सभी से अनुरोध है, सभी हमारे साथी हैं, शिष्टाचार का परिचय दें। झज्जर हमारा बड़ा ही शांति प्रिय इलाका है और विशेष तौर से अगर हमारे बीच में हमारी एंकर एक महिला आई हैं तो मेरा भाइयों से अनुरोध है, कृपया उनका सही ढंग से प्रश्न पूछें और कोई भी किसी पार्टी से हो उसका जवाब दें। देखिए, अरे यार, यहाँ पे लड़ने के लिए थोड़ी आए हैं। अरे आप सब प्लीज बैठ जाइए, अपनी अपनी जगह पर बैठ जाइए। ये राजनीतिक विषय को नीचे, मंच से नीचे ना उलझाएं। ये राजनीतिक जो विषय है, ये मंच के ऊपर हम बहस कर रहे हैं। देखिए, ये हम डिसाइड नहीं करेंगे, यहाँ पे तमाम लोग हैं और मैं हर किसी के पास जाके उसका सब जवाब लेने की कोशिश कर रही हूँ, उसका सवाल लेने की कोशिश कर रही हूँ। मेरा कोई यहाँ पे व्यक्ति विशेष को टारगेट करने का इरादा नहीं है। मैं नहीं जानती कौन कहाँ से है। नहीं चाहते, हम भी नहीं, हम वाकई में नहीं चाहते। लेकिन ये पर्ची एक मेरे पास आई है, जो किसान कह रहा है कि मुझे पैसे नहीं मिले, आड़ती ने दाम जो है वो दिए नहीं है उसको। अब महावीर पटौदा जी हैं, इनका मोबाइल नंबर भी लिखा है यहाँ पे। अनूप जी, आप देख लीजिए और इनकी समस्या का समाधान। महावीर पटौदा के इनका मोबाइल नंबर है। मैं आपको आश्वासन नहीं, गारंटी देता हूं कि सोमवार दोपहर तक, अब आज शनिवार है, कल संडे है, सोमवार दोपहर तक इनके पैसे वहाँ इनके घर पहुंच जाएंगे। मैं गारंटी देता हूँ, इसका मतलब मान लिया कि पेमेंट नहीं हो रही। गारंटी देता हूँ। इसका मतलब ये हुआ, लेकिन इसमें अमाउंट नहीं लिखा है, केवल पर्ची और खर्ची से काम करेंगे। इसका मतलब इनकी पेमेंट नहीं हुई अब तक। मान्य मंत्री जी, पूर्व मंत्री जी, ये हमारे यहाँ पर्ची खर्ची नहीं चलती। हम बिल्डर नहीं है, हम लैंड ग्रैबर नहीं है, हम भ्रष्टाचारी नहीं है। मैंने आपको कह दिया, आपको मैंने कह दिया, ये पैसे सोमवार दोपहर तक। आप इसका नंबर लिख लीजिए, आप इनका नंबर लिख लीजिए। मंत्री जी रोज देख करके लोगों के बीच में जाते हैं, आज तक कोई काम किया हो तो बता दें। बार-बार झूठ बोलने वाले इस प्रदेश में खत्म हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? झज्जर जिले का मेडिकल कॉलेज कहाँ है? झज्जर जिले का मेडिकल कॉलेज कहाँ है? जजपा गई, ये झूठ बोलने वाले लोग थे और ये थे भ्रष्टाचारी लोग। वो अब सोच रहे हैं कि 10 से ऊपर कैसे जाएं, क्योंकि मनोहर लाल जी 80 प्लस जाने वाले हैं। अब ये कह रहे हैं कि 10 से ऊपर कैसे जाएं। कांग्रेस की लड़ाई 2 अंकों में जाने की है, 2 अंकों में जाना चाहते हैं ये कि 10 से 10 हो जाए किसी तरह से। आप क्यों परेशान हैं? लेकिन अब 10 भी नहीं मिलने वाली, अब तो 80 प्लस जाएंगे मनोहर लाल जी। जिनके नाम पर आप मुझे, प्रतिमा जी, मेरा अनुरोध है, हमारे बीजेपी से हमारे भाई आए हैं, कोई भी ऐसे 5 छोड़िए 2 काम बता दें जिसको लेकर ये लोग जनता के बीच में जाएंगे और वोट मांगेंगे। जनता इनका ऐसा इलाज बांधेगी जब गांव में जाएंगे। इन्होंने बहुत ज्यादा धोखा करने का काम किया है, पीने का पानी नहीं मिल रहा है, गलियां और सड़कें हमारी टूट चुकी हैं। इन्होंने तो केवल और केवल 75 पार। मोदी जी, अच्छी बात है, मोदी जी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं। कब तक मोदी जी के नाम पर आप वोट मांगोगे? कब आप अपने मैनिफेस्टो में 154 वायदे जो किए थे, मैं आपको जवाब दे दूं, आप लोग आएंगे? देखिए मेरी बड़ी बहन कह रही है कि 2 काम गिना दे, मैं आपको 10 काम गिनवाऊंगा। ये 10 काम गिनवाऊंगा, मैं 2 नहीं, मैं 10 गिनवाना। गिनवाना, पहले उनकी बात सुनिए। एक चीज देखिए,
सिर्फ तथ्यों पे बात होनी चाहिए, नहीं तथ्यों पे बात होनी हमारे चाहिए। हमारी शांति नेता रखेंगे। श्रीमती सोनिया गांधी जी हैं, राहुल गांधी जी हैं, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, शैलजा जी हैं। हमारे उन नेताओं के नाम पर कांग्रेस पार्टी वोट मांगने का काम करेगी। आप गिनवाएं, आप गिनवाएं। आपने हमारे क्षेत्र के साथ भेदभाव करने का काम किया है। सबका साथ सबका विकास नहीं, आपने भाईचारा खराब करके विनाश करने का काम किया है। आप बता दें आप किस नाम से जाएंगे? प्रतिमा जी, इनसे ये पूछ लो, एम्स का बार बार जिक्र कर रहे हैं। मैं पूरी जिम्मेवारी के साथ कहता हूं, एम्स के अंदर जो फ्री ओपीडी थी ना, उसको भी बंद करवाने का काम इन लोगों ने कर दिया। अब एम्स के अंदर फ्री ओपीडी भी नहीं है हमारे लोगों के लिए। ये कहते हैं अंतिम व्यक्ति तक मदद पहुंचाएंगे। गरीब आदमी फ्री ओपीडी का भी लाभ अब एम्स में नहीं ले सकता, उसको भी बंद कराने का काम इन लोगों ने किया है। जवाब दीजिए। किसी भी एम्स में फ्री ओपीडी एक मिनट, होती है, एक मिनट। वो चल रही है। आप दिल्ली प्लीज हो, आप थोड़ा संयम किसी रखिए भी भाई एम्स साहब। में आप फ्री किसी भी ओपीडी होती पॉलिटिकल है। पार्टी के साथ और आपके मैं विचार, गीता जी एक के मिनट, सवाल- आप प्लीज वहां पे आराम से बैठ जाइए। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के साथ आपकी विचारधारा हो सकती है, उसकी हम इज्जत करते हैं, लेकिन यहाँ पे प्लीज बवाल मत मचाइए। आराम से बैठ के सुन लीजिए आपके नेता क्या बोल रहे हैं। अनूप जी। अगर कहें तो मैं जवाब दूं। नंबर एक, आज से 70 साल पहले 370 जो लगी थी, वो हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने हटाई। किसी में हिम्मत अरे थी? 370 किसी में छोड़िए, हिम्मत आप थी? यहाँ पे ओपीडी सुनिए, की बात कीजिए सुनिए, ना। आप सुनिए। 370 छोड़िए, प्रतिमा जी, हरियाणा आप के लिए सुनिए। क्या है? मैं- हरियाणा के लिए मैं- क्या है? आप हरियाणा की मैं- बात कीजिए। मैं 10 हरियाणा की बात करा रहा कीजिए। हूं। आप सुनिए, आप सुनिए, आप सुनिए, नहीं आप सुनिए, सेक्टर आप सुनिए, आप सुनिए, मैं गिनती करा रहा हूँ, आप सुनिए। लगातार। ऐसा नहीं चलेगा बातों से। परसों आप सुनिए, आप मुझे बताएं। बहन जी, आप पांच सुनिए, मर्डर- मैं 10 गिनवाऊंगा। आप मुझे जवाब बताएं। मैं 10 गिनवाऊंगा। 5 मर्डर हुए हैं ना सेक्टर 6 में। मैडम- एक डेड बॉडी मिली है बहन जी, खेड़ी मैं- कुमार की। आप मेरी बड़ी बताएं, बहन है, मैं लॉ 10 एंड ऑर्डर गिनवाऊंगा। की धज्जियां आप उड़ी सुनिए, हुई हैं। सुनने की सुनने क्षमता दीजिए। रखिए, एक मिनट, सुनने की क्षमता रखिए। देखिए, देखिए, आप सुनिए, आप सुनिए। आप प्लीज देखिए, आप लोग शोर- हरियाणा में शासन की संस्कृति बदली, भ्रष्टाचार खत्म, बदली। इसके अलावा अरे हरियाणा आपके में दावों की बात जो नहीं कर बदली- रहे जो हैं, आपके बदली- दावों की बात नहीं देखिए, कर रहे हैं, आंकड़ों की बात कर रहे हैं। आंकड़ों पे बात देखिए, कीजिए। आपने देखिए, झज्जर के लिए क्या काम किए वो काम गिनवाइए। देखिए, झज्जर के लिए क्या किया वो काम गिनवाइए। झज्जर के लिए क्या किया? देखिए, झज्जर के लिए मैं क्या वही बता किया? रहा हूँ, मैं वही बता रहा हूँ। देखिए, गीता जी, मेरी बड़ी बहन गीता जी शिक्षा मंत्री रही हैं। बदलियों में जो कारोबार होता था वो बंद, कंप्यूटर से बिल्कुल बदली। भी नहीं, बिल्कुल भी अपन- नहीं। और इन्होंने सुनिए, ऑनलाइन के नाम तहसील पर में घपले करने का काम तहसील किया में है। सिंगल विंडो सिस्टम लाइनों में लगते थे, अब खत्म। एक व्यक्ति आप ला दें। उसके अलावा मुख्यमंत्री की जो विंडो सिस्टम है वो चालू, सबकी सुनवाई। ठीक है। उसके अलावा भर्तियों में पारदर्शिता, हजारों गांव में बिजली पहुंची। कानून व्यवस्था देखिए, नहीं। बदमाशों को जो आश्रय मिलता था, वो खत्म। अब किसी बदमाश को आश्रय नहीं मिलता हरियाणा में। अरे बदमाशी की पूरा आप हरियाणा- क्राइम की बात कर रहे हैं। नंबर 1 लड़कियों के लिए असुरक्षित देखिए, हरियाणा है। देखिए, जो दर की बात थी वो खत्म, अब विकास। जो दर की बात करके जो लोग राजनीति करते थे, नहीं, आज वो खत्म हो अनूप चुकी जी, है। आपने एक भी आज काम सिर्फ नहीं और सिर्फ गिनवाया। विकास। आपने एक भी काम नहीं हरियाणा का गिनवाया। अरे कौन सा विकास? आप बात कीजिए ना। वो कह रहे फ्री ओपीडी खत्म हो गई, आप कह रहे विकास कौन कह करवाया। रहे हैं? कौन कह रहे हैं? कहाँ ये चल रहा है ये विकास? झूठ बोल रहे हैं मैडम, ये झूठ बोल रहे हैं। आप ये बात झूठ बात बोल के रहे कर हैं। ये सच नहीं कह रहे। वहाँ प्रतिमा जी, एम्स में पूरे आप देश प्लीज में पीछे हो जाइए। प्लीज आप लोग पीछे हो पूरे जाइए। देश प्लीज पीछे हो में जाइए। पूरे देश में एम्स का एक प्रतिमा ही जी, सिस्टम है, सेम। एक और मेरा वहाँ में बहुत बड़ी ही- क्या चल रही हुआ है। मनी ठीक है एम्स का? क्या हुआ? पूरे क्या देश हुआ में। मनी ठीक है एम्स का? पूरे बार झूठ बोलते रहे। आपने कहा बनाएंगे बनाएंगे, कब बनाएंगे? प्रतिमा जी, एम्स प्रतिमा बनेगा जी, मनी इनसे ठीक। एक चीज पूछ लो। अगर मान एक लो चीज पूछ बादशाह लो, के अलावा यहाँ जितने हमारे भी भाई प्रदेश खड़े हैं में ना, दूसरा एम्स बन ये रहा है, जितने भी तो भाई गौरव खड़े की हैं, बात है, गौरव सारे की बात तिरंगे है। का एक मिनट। सम्मान करते हैं और भारत माता की जय बोलते हैं। लेकिन जज्जर में 370 नहीं, जज्जर में 370 नहीं थी। जज्जर में मेडिकल कॉलेज चाहिए, जज्जर में स्कूल चाहिए, जज्जर में बहन बेटियों के लिए कॉलेज चाहिए, बच्चियों को स्कूल जाने के लिए बसों की सुविधा चाहिए, लोगों को पीने का पानी चाहिए। ये दे दिया इन्होंने, ये इन्होंने नहीं दिया। मैं और नीचे आई थी, आपको आपने खुली मेरे को चुनौती सवाल देता हूं। पूछने का मौका नहीं दिया। प्लीज हो देखिए, जाइए। पानी की जो व्यवस्था है, प्रतिमा एक जी, मिनट पानी की अनूप जी, व्यवस्था एक से मिनट, लाने एक के मिनट, लिए एक मैं तो मिनट, आपको एक एक बात मिनट कहना चाहता अनूप हूं। जी, एक मिनट। प्रतिमा जी, एक बात कहना चाहता हूं। यहाँ आपका टीवी चैनल आया हुआ है,
किसी भी गांव के जल घर में चले जाओ, अगर आप वहां से पानी लेकर के पी लो तो मैं अपना नाम बदलने का काम करूंगा। इतना गंदा पानी वहां मिलने का काम किसी भी गांव के जल घर में आओ। हमारे जज्जर के लोग पाकिस्तान से पानी आ रहा है ना, वो जिले के अंदर अजय गुड़िया जी कह रहे अनूप हैं जी, कि अनूप जी, हमारे please। जज्जर के लोग गंदा पानी पीने को मजबूर है, वो पी रहे हैं, पाकिस्तान से खरीद के लाते हैं पानी। हमारे अनूप जज्जर जी, जिले के लोग जी। पाकिस्तान से पानी खरीद प्रतिमा के जी, पी रहे हैं। इनके कहने जब का मतलब चुनाव ये का है। समय था, जिस समय चुनाव का समय था, देशभक्ति की बात कही। हमें भारत माता से कोई परहेज नहीं है, हमारे भाई भी नारे लगाते हैं लेकिन 370 से तो परहेज माता है। की, भारत माता की जय। इन्होंने देशभक्ति के नाम पर वोट मांगने का काम किया। हमारे बधानी के एक शहीद विक्रम शेरावत, मैं अब मैं- आपके अब मैं- चैनल अब के मैं माध्यम मंत्री से जी से कहना ये चाहती कहूंगा। हूँ, अनूप जी, हमारे अनूप जी, बधानी के- अनूप जी, अनूप जी, अनूप जी, अनूप जी, एक हमारे मिनट। बधानी के कांग्रेस को नहीं, ये भारत बहुत माता की जय महत्वपूर्ण से है। एक एक कोई हमारे दिक्कत नहीं है। शहीद हुए। आप एक मिनट, अनूप जी, अनूप जी, अनूप जी, गुलाम प्लीज, नबी आजाद जी अनूप से जी, बुलवाए प्लीज, भारत माता की। अनूप जी, अनूप जी, अनूप जी, एक मिनट। मैं गुलाम नबी आजाद पवन जी, पवन जी, पवन जी, बुलवाइए। अरे एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट, पवन जी। ये हरियाणा प्रदेश कृषि प्रधान देश है और इस बीजेपी की सरकार ने किसानों को एक बार नहीं बल्कि कई बार लाइन में लगाने का काम किया। 3400 करोड़ और रुपए हरियाणा अरे किसानों को सुन देश के लीजिए, अंदर सुन के लीजिए, सुन एक लीजिए मिनट पहले। हरियाणा प्रदेश के अंदर पहली बार ऐसा हुआ कि अनाज मंडी के अंदर ताले लगाए गए, पुलिस का पहरा बैठा दिया गया। आज से पहले कभी भी मंडी के अंदर ताले नहीं लगे, पुलिस का पहरा नहीं लगा। बीजेपी की सरकार के अंदर पुलिस ठीक। बैठा दी गई। ठीक है, आप प्लीज पीछे हो जाइए भाई देखिए, साहब, देखिए। प्लीज आप लोग पीछे हो जाइए, शालीनता का प्लीज परिचय पीछे हो दे, जाइए। एक हमारे शालीनता का परिचय दे। अनूप जी, प्रतिमा जी, मैं हाँ। एक मिनट, हमारे विकास शहीद की जो बात करते हैं, ठीक। विकास के 4 दिन पहले जो बारिश हुई थी, सारा जज्जर शहर डूब गया था। जज्जर शहर के घरों में पानी भर गया था। शोर मचाने से कुछ नहीं होगा, शोर मचाने से कुछ नहीं होगा, प्लीज। शांति, आप लोग शोर मचा रहे, कोई फायदा नहीं है। थोड़ा हमें सा शांति का दान रखें। प्रतिमा जी, मैं आपके इस कार्यक्रम के माध्यम से भारत सरकार से और हरियाणा सरकार से केवल एक अनुरोध करती हूं। हमारे बधानी गांव के विक्रम शेरावत शहीद हुए, उनके पिताजी से 3 दिन पहले मैं मिलने गई, आंसुओं से रो रहे थे। एयरफोर्स में ही वॉज सार्जेंट, उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। इन्होंने ये कहा पाकिस्तानी मिसाइल ने वो एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर क्रैश किया जिसमें हमारा बेटा विक्रांत शेरावत शहीद हुआ। लेकिन उसके बाद जब बोर्ड ऑफ इंक्वायरी बैठी, ये पता चला इंडियन मिसाइल ने उस एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर को जो है वो क्रैश किया। हम निंदा करते हैं। और उसके बाद प्रदेश के मुख्यमंत्री और आदि सरकार वहां पर पहुंची थी कि आपको एक नौकरी देंगे और 50 लाख रुपए देंगे। किसी ने उनके आंसू नहीं पूछे, केवल और केवल ठीक बीजेपी है। शहीदों के नाम पर राजनीति करती ठीक है। है। हम इनकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। ठीक है पवन जी, मैं आपसे आप देखिए, एक मिनट, देखिए, अनूप जी एक आप- मिनट, मेरे पास समय खत्म हो गया, आपके पास आ रही हूँ। पवन जी आपके पास मैं जल्दी से इनके झज्जर नाम में, से झज्जर एक में शहीदी पार्क बनना था, इनके मंत्री जी ने हाँ। उसका पैसा 20 लाख वापिस भिजवाने का काम ठीक किया। है पवन जी, झज्जर में साफ पानी की समस्या है, सड़कों की समस्या है, गंदगी की समस्या है। सुनो भाई, जज्जर वो के देखिए, अंदर- वो देखिए, जज्जर का पानी जो की है, बोतल पानी तो जो आ गया, देखिए, शालीनता जज्जर का का परिचय पानी तो दें, ये आ गया। शालीनता और का। विकास की जो बात करते हैं, एक मिनट, एक मिनट, मैडम, एक मिनट, एक मिनट, मैडम एक मिनट। विकास ये साफ झज्जर का साफ पानी है। ये ले ले गंगा देखिए ये मैली। कहाँ से गंगा भर के मैली लाए कर हैं? दी, झज्जर का पानी आप का इसका साफ बचना ये था। कहाँ से भर के लाए? गंगा इसको चेक मैली कर कराइए, दी। इसको चेक कराइए। ये किस नल से, एक मिनट, ये क्या पता किस एक गड्ढे मिनट, से भर के लाए एक हैं? मिनट, एक मिनट। आप नल में चलिए, ये मेरे साथ पानी चलिए। गड्ढे का लग रहा है आप आपको? कैमरा लेके मेरे ये साथ पानी चलिए। गड्ढे का लग रहा है? जहाँ से- ये पानी चलिए, गड्ढे का जहाँ से लग रहा है? लेके मेरे साथ चलिए, चलिए। चलते आप मेरे हैं, साथ चलिए। चलते हैं, आप मेरे साथ चलिए, चलते हैं। कैमरे के साथ लेकिन चलिए। ये पानी देख लीजिए, कैमरे के साथ ये चलिए। झज्जर का पानी है, पीने योग्य हमारे तो जल बिल्कुल घरों नहीं में है। आप अपने कैमरे के साथ चलिए। प्रतिमा जी एक चीज और कहना चाहता हूँ, यहाँ मेरे हाँ। भाई खड़े हैं सारे, एक चीज कहना चाहता हूँ, उसका जवाब चाहता हूँ। हाँ। ये कहते हैं भारत के अंतिम व्यक्ति तक बिजली पहुंचा दी, ये दावा करते हैं, करोड़ों रुपए खर्च करके ऐड लगाते हैं।
मैं कहता हूं दिल्ली बॉर्डर से 4-5 किलोमीटर दूर एक कॉलोनी मैं आपको दिखा दूंगा जहां 15 साल से सरकारी प्लॉट कटे हुए हैं और लोग रहते हैं। आज तक वहां बिजली नहीं है, आज तक वहां बिजली नहीं है। आपको ले जाने का और मैं देखिए समय खत्म हो गया है अनूप जी, समय खत्म हो गया है मेरे पास, समय खत्म हो गया है, समय खत्म हो गया है। आप सभी का बहुत शुक्रिया, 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 आप सभी का बहुत शुक्रिया यहाँ पहुँचने के लिए, आप सभी का बहुत शुक्रिया। अनूप जी बस सबने दावे कर लिए, सबने कि आप किस प्रकार से आप इस बहादुरगढ़ में एक ऑडियो से ये यात्रा चला रहे हैं। मैं आदरणीय हमारी एंकर, हमारी बहन प्रतिमा दत्ता जी का बहुत बड़ी हिम्मत मानती हूँ कि वो हरियाणा में किस तरह से मजबूती के साथ जाकर अपनी यात्रा को निकाल रही हैं, जनमानस के मुद्दों को उठा रही हैं और बहुत अच्छे ढंग से पत्रकारिता करने का काम कर रही हैं। हमारी इस बहन के लिए झज्जर की जनता जोरदार तालियों के साथ उनका भी स्वागत करे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप सभी का, बहुत शुक्रिया आप सभी का। मैं माफी चाहूंगी आप लोगों के बीच नहीं आ पाई, मेरा मकसद था आना, लेकिन आप लोगों ने मुझे इजाजत नहीं दी, मुझे घेर के रख लिया, मैं आप लोगों के सवाल नहीं पूछ पाई, डिसअपॉइंटेड हूँ। बहुत शुक्रिया आप सभी का, आपने झज्जर के तमाम मुद्दों को सुना, यहाँ पे तमाम दावों को देखा, तमाम हकीकत देखी और जाना कि यहाँ पर परेशानियां, भारत माता की जय तो सबके दिल में है, लेकिन साफ पानी की आस अभी भी झज्जर की जनता को है, जिसके लिए वो परेशान है और दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। आने वाले विधानसभा चुनावों में झज्जर की जनता किसके सर पे ताज सजाती है और हरियाणा की विधानसभा में किसको पहुंचाती है, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। लेकिन फिलहाल आज के मेरे साथ हरियाणा एक्सप्रेस के इस सफर में इतना ही। आप देखते रहिए हरियाणा न्यूज। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।